Hello everyone, this is Nivedita Bhomik and welcome back to my channel. I hope that you all are doing great in your life and I am here at Sri Lanka, Colombo. So, जो होटल है हमारा that is Vivanta which is located outside the city. जो एयरपोर्ट है वो सिटी के थोड़ा दूर है एंड जो होटल है वो एयरपोर्ट के पास है बट इट्स फार फ्रॉम द सिटी सो एवरीथिंग इज़ far from here. I'm going to show you in this video कि क्या क्या हमारे रूम में अवेलेबल है जो एक क्रू मेंबर को जब लेओवर मिलता है इन इंटरनेशनल डेस्टिनेशन. सो एक होटल रूम में क्या क्या चीज़ें अवेलेबल होती है हमारे लिए, क्या क्या फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती है हमारे लिए. So the very first thing that I'm going to show you is this view which is amazing. I'll just show you. यहाँ से वो बीच पे दिख रहा है which is the nearest beach from here and here you can see it's amazing और मौसम भी थोड़ा सा cloudy होके रखा है. Now from here you can see a big huge mirror over here जो कि हर होटल में रहता है which is very usual. There's a TV over here. So I'll just start from this gate. This is the entrance gate और यहाँ पे घुसते ही this is the key card area और यहाँ पे घुसते ही हमारा जो है ये वॉशरूम है and there is a mirror over here as well. ये this is a makeup mirror and everything is there. Okay. इसके बाद there is a almirah kind of thing over here जिसमें कि ये सारी चीज़ें होती हैं. ओके यहाँ पे लाइट भी ऑन होता है एंड दिस इज़ अ टी कॉफ़ी एरिया जहाँ पे आपको सारे सैशेस मिल जाएंगे और यहाँ पे भी एक मिरर है ग्लास सैशेस और यहाँ पे देयर इज़ अ काइंड ऑफ ड्रॉयर मतलब यहाँ पे आप रख सकते हो कुछ भी अगर कुछ रखना है तो. दिस इज़ माई बैग यहाँ पे और दिस इज़ माई बेड विच इज़ थोड़ा सा नॉट नीट एंड क्लीन. बेड साइड में आपको ये चीज़ें मिल जाती है चार्जर पॉइंट एंड एवरीथिंग. देयर इज़ अ टेलीफोन अगर आपको कुछ भी मंगवाना है तो आप मंगवा सकते हो कॉल करके. सो आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू, बाय.